तो हेलो गाइस, अपनी एवेंजर 220 का मॉडिफाइड साइलेंसर टूट चुका है वेल्डिंग के आगे से। क्योंकि वेल्डिंग में से टूटा नहीं, वेल्डिंग तो सही हुई थी, लेकिन उसके आगे से टूट चुका है। पता नहीं कैसे, बट टूट चुका था वो हीट की वजह से। तो अपन को फिर से वेल्डिंग करानी होगी। तो आप बिना साइलेंसर की आवाज़ सुनो, सीधे कनेक्टेड है ये पाइप पे इंजन, तो सीधे आप लोग आवाज़ सुनो। और ये वही खोल रहे हैं। अच्छा हुआ मैकेनिक की दुकान बाजू थी और ज़्यादा तकलीफ़ नहीं हुई, ज़्यादा मुश्किल नहीं हुई। तो साउंड सुनो आप लोग, और लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब करो आगे की अपडेट के लिए।